रही है। पिछली इतवार की? हाँ, इतवार नहीं, कल परसों ये मोल लगी है। इसके साथ हो जाए ठीक है, ठीक है। ये दूसरी लाइन बनी है। इसका एक ये वाइट पे लगवाना। आपको क्या था? इसका लाल कोट है और बगल इसकी एक पल्ला नीला। इसके साथ वाले प्याज नहीं जो हाँ ठीक है। इस पे ये नया जी ये नहीं इसको करते गहरा करना तो ठीक है। एक मिनट। हाँ हाँ जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज फैंटी क्लब की 3 रोज़ा कप की आज दूसरी फिरत है 30 तारीख और ये भाई मुनसफ आए हैं किस जगह से भाई? पटियाला हाउस से। पटियाला हाउस उस्ताद शाहिद पटियाला हाउस की तरफ से मुनसफ आए हैं और शबाज भाई की तरफ से शर्त मियाँ मुस्तजा मोशी। दोबारा कर दिया ठीक है 29 तारीख है जी सॉरी। एंड वाला कबूतर नया डाला है 222 बाकी 6 वही कबूतर है।